तो भाई साहब अभी मुल्तान से निकल गए, हरिपुर जा रहे। ये देखो मुल्तान की आम की दरख्त वगैरह, देखो भाई साहब दरख्तों में आम वगैरह लगी हुई है, ये देख सकते हो। तो भाई साहब ये है कलर कहार की जो चढ़ाई है, मेन वो वाली चढ़ाई है कलर कहार की, बहुत ही सख्त है। ये 12 किलोमीटर चढ़ाई है। यहाँ पे ट्रैफिक वाली ये कवानीन मुझे बहुत पसंद आई। आगे खुद है और 10-15 ये बस से उसके पीछे जाते हैं, क्योंकि ये अक्सर और ठेकिंग करते हैं तो फिर हादसे का शिकार हो जाते हैं। तो ये चेक करें भाई साहब, इतनी खूबसूरती जो बहुत ही मज़े की खूबसूरती है। और रास्ता बहुत ही खूबसूरत रास्ता है, मगर ख़तरनाक सबसे ज़्यादा है। तो जो जगह भी खूबसूरत होती है तो वो लाजमी ख़तरनाक होती है। तो देखिए आगे। तो भाई यहाँ पे सबसे ख़तरनाक इंसिडेंट हुआ है जो आज सुबह हुआ है। तो हम जा रहे थे हरिपुर, तो ये आप लोग चेक कर सकते हैं। जिसकी ब्रेक फेल हो जाता है तो फिर गाड़ी संभलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अल्लाह पाक सबकी हिफाजत फरमाए, क्योंकि ये बहुत मुश्किल काम है गाड़ी चलाना और संभालना। सब तो ये कलर कहार का पहला जो है होटल है इंतज़ार का, और ये खूबसूरत पहाड़, खूबसूरत मंज़र जो ये आप लोग देख सकते हैं। बहुत बड़ी इंतज़ार गाह है। तो ये है मेरा जो फर्स्ट ड्राइवर है 22 व्हीलर का, वो ये है। और हमारा एक दूसरा ड्राइवर है जो मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था। भाई साहब ये है इस्लामाबाद, जो है इसके नीचे अभी मोटरवे पे जा रहे हैं, सीधे जाएंगे हरिपुर। इंशाल्लाह शाम तक पहुंच जाएंगे हरिपुर। तो भाई साहब हम यहाँ पे जो है पहुँच चुके हैं हरिपुर, और हरिपुर इंटरचेंज से भी उतर चुके हैं। बहुत ही खूबसूरत इलाका है, ग्रीन पहाड़ वगैरह। ये अंडे वाले केक है, इसी कंपनी में बनते हैं, ये सामने वाली। और वीडियो बनाना भी इधर मना है, लेकिन मैं फिर भी कुछ ना कुछ इसे, अभी मैंने एक बंदे को पूछा यार केक दे दो, तो उसने उठा के दी है। अब इसको ट्राई करते हैं। सब बारिश, फुल टाइट बारिश शुरू हो गई, बिल्कुल धड़ाधड़ हरिपुर में।